दोस्तों ये लड़का लकड़ी के बेस को इधर लाकर रख देता है और फिर इसके ऊपर टंकी रखकर इसके ऊपर फॉइल लगाने लगता है। दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहना, क्योंकि जो लास्ट में लड़का बनाने वाला है उसे देखकर आप भी हैरान हो जाओगे। और फिर ये लड़का लकड़ी के बेसिस को इस तरीके से काटने लगता है और इन सबको टंकी से लगाकर अटैच कर देता है और ये टंकी के ऊपरी भाग को हटाकर उसमें पाइप लगाने लगता है। दोस्तों जब तक ये लड़का इसको बना रहा है उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। उसके बाद ये लड़का इससे चारों तरफ से पेंट करना शुरू कर देता है और इसमें पानी का पाइप लगाकर इसमें पानी भरने लगता है और ये बनकर तैयार है और देखने में ये कितना मस्त लग रहा है।